हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको मटर बनाने की विधि बताएंगे। सबसे पहले हमने 2 कप मैदा लिया है, पानी लिया है, अजवाइन लिया है, कुकिंग ऑयल लिया है और नमक लिया है। सबसे पहले हम इसके अंदर अजवाइन डालेंगे। 4 छोटी चम्मच हम अजवाइन डालेंगे। तीन छोटी चम्मच नमक डालेंगे। तीन छोटी चम्मच हम इसके अंदर कुकिंग ऑयल डालेंगे। आटे को गूंद लेंगे। ये हमारा डो तैयार हो गया है। इसके बाद हम रोटी बेल लेंगे। जरूरी नहीं हमारी रोटी गोल हो। उसके बाद हम नाइफ लेंगे। हम किसी भी शेप में मटर को काट सकते हैं। इसको कट करेंगे। ये हमने नाइफ से बेली हुई रोटी को काट लिया है। जो ऑयल है वो गर्म हो चुका है। उसके बाद हम ऑयल के अंदर कटी हुई मटर्स को डाल देंगे। ये हमारी मटर जो है फ्राई हो रही है। ऑयल को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। हम मटर को मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। हमारी मटर जो है ये फ्राई हो चुकी है, हल्की ब्राउन हो गई है। अब हम इनको निकाल लेंगे। मटर रेडी हो चुकी है। कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।